तो देखिए इस सेंटेंस को ध्यान से गौर से देखना है। द बर्ड इज ईटिंग, ये गलत है। क्या है? गलत है। सही क्या है? द बर्ड इज पेकिंग होता है। द बर्ड इज पेकिंग होता है। द डॉग इज ईटिंग, ये गलत है। द डॉग इज च्यूइंग होता है। क्या होता है? च्यूइंग होता है। द काउ इज ईटिंग, ये गलत है। द काउ इज ग्रेजिंग होता है। अंडरस्टैंड? द कैट इज ईटिंग, रॉन्ग। द कैट इज निबलिंग, राइट, करेक्ट। द रैबिट इज ईटिंग, रॉन्ग। द रैबिट इज मंचिंग, करेक्ट। Understand? The horse is eating, wrong. The horse is feeding, right. Understand? हम सेंटेंस लगाते समय काफी ज्यादा जब किसी भी जंतु के खाने और टहलने की बात आती है तो हम एक ही वर्ड का प्रयोग करते हैं, जबकि ये गलत। इंसेक्ट इज वॉकिंग, रॉन्ग। इंसेक्ट इज क्रॉलिंग, राइट। स्नेक इज वॉकिंग, रॉन्ग। स्नेक इज स्लिथरिंग, क्या होता है? स्लिथरिंग, SLITHERING। अंडरस्टैंड? डक इज वॉकिंग, रॉन्ग। डक इज वेडिंग, राइट। हॉर्स इज वॉकिंग, रॉन्ग। हॉर्स इज ट्रॉटिंग, राइट। फ्रॉग इज वॉकिंग, रॉन्ग। फ्रॉग इज हॉपिंग, राइट। ओके, गुड।